ब्यूटी फैमिली, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो बस अभी जो है टाइम हो रहा है 7:15 और जो है आपको जैसा कि आपने देखा लास्ट वीडियो में 6:30 बजे एंड किया और उसको अपलोड कर दिया है मैंने। और जो है अभी जो है हमारे घर है फौत फरमान मलाइका और उसके साथ मेरी बुब्बू आई मुदस्सिर की मम्मा और सारे आए हमारे घर। आज उनका मैं था टी टाइम। तो इसी के साथ वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। अभी जो है मैंने अपनी बाइक निकाली है बाहर और जो है मैं ज़रा जा रहा हूँ मदनी मकान के घर। मेरी एक फुफा रहती है कराची, शहजाद भाई की मम्मा, वो जो है कह रही मैंने आपके घर आना है तो जल्दी चलते उनको लेने। और रूहान में साथ खड़ा हुआ आकिफ का दोस्त। और गाइस ये जो है बॉलिंग करता है बेशक। देख रहे हैं अभी कितने साल का रूहान? 9 साल का होने लगा है। तो गाइस योग मार्टल आके कमाल। तो अभी चलते हैं जल्दी से, अभी पहुंच चुके हैं। ये देख रहा हूँ बाइक वगैरह खड़ी कर दी, दरवाजा भी खोल लिया। अब अंदर चलते हैं, दरवाजा बंद करते हैं, ऊपर वाले चलते हैं। अभी जो है अभी इतना सीन कुछ ऐसा है कि 11 बज चुके हैं। हमजा को मैं लेने आ गया हूँ, हसनैन भी ये है। हम अभी जाएंगे ज़रा। ये देखें गाइस, ये जो है हमजा के चाचू के मुर्गियाँ, ये सारी ये इन्होंने इतने तरह से चूज़े पाले थे। ये ऐसे ही है ना हसनैन? ऐसे ही है। अभी जो है रेडी हो चुके हैं। ये देख सकते हैं हमजा ने अपनी बाइक पकड़ ली, मैंने अपना होंडा पकड़ लिया। हुसनैन मेरे पीछे, फरहान हमजा के पीछे है। तो अभी जल्दी से चलते हैं। जो है ये वाली दुकान पे आए थे, यहाँ से जो है ना ये माल आज नहीं आया, हमजा को पसंद नहीं आया। तो अभी हम अगली दुकान पे चलते हैं। देखते हैं हेलो अबे चला लो यार, चलो चलें। तो गाइस अभी जो हम यहाँ पे आए हैं, ये देख सकते हैं सारे इनके पास पड़े, ये देखें ये भी सारे पड़े हुए अंदर, इनके पास सारे स्केलियन वगैरह पड़े हुए हैं, वो देख सकते हैं। गाइस अभी जो है ये देख सकते हैं हम यहाँ पे आए हैं, ये हम देख रहे हैं, देख सकते हैं सारी, ये हम सारी ये देखें। हमजा इनमें से भी देख रहा है, ये भी देख रहा है। हमजा कौन से यार सही लग रहे हैं? ये वाले ही सही हमजा को लग रहे हैं यार, ये देख सकते हैं आप। गाइस गुड मॉर्निंग एंड दिस इज अनदर। अभी जो है टाइम हो रहा है 11:15 और जैसे होकर मैं अभी उठा हूँ तो सुबह जो है मेरी आँख नहीं खुली। मैंने तो क्रिकेट खेलनी थी गली में। तो अभी जो है नाश्ता लेने चलते हैं, देखते हैं क्या नाश्ता करना है, जल्दी चलते हैं नाश्ता। गाइस अभी जो है मैं जा रहा हूँ नाश्ता लेने। तो कहने के पराठे ले आओ, साथ चाय बना लेते हैं, पराठे चाय खाएंगे। मेरे धंधा भी बन जाएगा। तो पहले बाइक को स्टार्ट करते हैं, इसको गर्म करना है, इसको ऐसे रहने देते हैं थोड़ी देर गर्म हो, क्योंकि आजकल सर्दी है तो ज़रा गर्म होगी फिर इसको चलाते हैं। कभी चलने देते हैं ज़रा, थोड़ी देर गर्म हो जाएगी। गाइस अभी जो है बाइक यहाँ खड़ी कर दी है और पराठे वहाँ पे लग रहे हैं, देख सकते हैं। ऑर्डर दे दिया है पराठे का, ये देख सकते हैं। हाँ पराठे लग रहे हैं। गाइस अभी जो है ये पराठे ले लिए हैं जल्दी। अभी जो है नाश्ता कर लेके घर आ गए, नाश्ता वो सारा पड़ा हुआ। अभी जो है मेरा जो है अंडा पकड़ा है। पहले हम क्या करते हैं, इनका जो है ये यहाँ से कपड़ा उतारते हैं, ये अंदर ही होंगे, ये इनका कपड़ा यहाँ पर रख देते हैं। ये यहाँ पे कपड़ा रख दिया। अब इनका दाना और पानी चेंज करना है तो हम निकालते हैं पहले दाना। तो हर जो है ना गाइस हाथ में गिर गया तो मम्मा से कहेंगे पट्टी करवा लो, कहता नहीं कि मुझे टेप लगाओ। तो अभी जो है ये हम क्या करते हैं, ज़ाया नहीं करेंगे हम ऊपर जाके ना तो कबूतरों पे जो है करनाली उसमें डाल देते हैं। जल्दी से ऊपर चलते हैं, हम कबूतरों की करनाली में डालते हैं। ये एक होल भी और ये करनाली कबूतरों की, ये देख सकते हैं इसमें, ये देख ये इसमें डाल दिया। हम ज़ाया नहीं किया तो उसी दिन का तो रोज़ चेंज करना होता है ना हमें, जिनके साथ हम मैंने कैसे बुरी तरह उन्होंने हमें बताया हुआ है। इस मैंने जो है ना ये पानी की ये निकाली थी, इसमें का हमने फेंक के पानी को चेंज कर दिया है साफ़ करके। तब जो है दाना डालने की बारी है तो इसको हम आके लेके आते हैं, ऐसे रखते हैं यहाँ पे, इसमें से दाना निकालते हैं। 1 3 डाल देंगे बस, 2.5 से 3, ये दो पूरी हो गई और एक जो है हम थोड़ा सा डाल देते हैं, पैर डाल देते हैं अंदर। तो ये जो है हम दोनों होगा उनको पिंजरे में लगाना है। पहले मैं लगाता हूँ फिर आपको दिखा। अभी जो है ये देख सकते हैं मेरा अंडा भी आ गया और ये चने और यहाँ से हम पराठा लेते हैं। तो मैंने जो लास्ट खाने का टाइम सुबह नाश्ते जब करता हूँ लोग तो उसके बाद मैंने नहीं बनाया। तो गाइस अभी जो है मैं करीम घर से आ चुका हूँ, अभी मैं लेता हूँ आगे बारिश यहीं बैठे हुए मोबाइल देख रहे हैं दोनों। और आड़ी इसके तो बुरन के कर ये क्या दानी जहन, ये दोनों दानी जहन
दानिश जहन यही देखते रहते हैं पूरा दिन। तो जो है भाई परसों तो जब हम गए थे परसों हमने तो कुछ लिया नहीं था, आज हमने एक मुर्गा ले लिया है, अभी छोटा है ज़रा, तो आपको मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में दिखाऊंगा। इस व्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड, हमारी व्लॉग एंड करने दे, इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको व्लॉग अच्छा लगा होगा। इस व्लॉग को जाकर देख लाइक, चैनल पे न्यू कर सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्द से नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच वॉचिंग, गुड बाय।